गुलाब को मिंगलिष्ण बोलेंगे रोज सूरज मुखी सूरज मुखी को मिंगलिष्ण बोलेंगे सन फ्लावर मतलब सूरज मुखी गेंदा फूल को मिंगलिष्ण बोलेंगे मेरी गोल्ड मतलब गेंदा फूल बनफूल बनफूल को अम इंगलिशन बोलेंगे Pansy Pansy मतलब बनफूल Patson Padson को अम इंगलिशन बोलेंगे Flex Flower गुलबहार गुलबहार को Montgomery बोलेंगे Da aja Da flex मतलब कुलबहार सूरी मूखी जैसा fill जोकी सूरी मूखी जैसा दिखता है उसे हम इंगलिशे बोलेंगे डहलिया नेक्स्ट वर्ड है नर्गिस नर्गिस को हम इंगलिशे बोलेंगे डैफोडील मतलब नर्गिस कामलता को हम इंगलिशे बोलेंगे साइप्रेस बाइन या फिर स्टार ग्लोई साइप्रेस बाइन या फिर स्टार क्लोई नेक्स्ट है नाक्चम्पा नाक्चम्पा को हम इंगलिष्चे बोलेंगे कोब्रा सैफ्रोन नेक्स्ट वर्ड है गुल्दाओदी गुल्दाओदी को हम इंगलिष्चे बोलेंगे च्रेस्थेमम नेक्स्ट वड है असोनिया असोनिया को हम इंगलिशन बोलेंगे ब्लू स्टार मतलब असोनिया नेक्स्ट है नील कमल नील कमल को हम इंगलिशन बोलेंगे ब्लू वाटर लिली मतलब नील कमल गुल महंदी गुल महंदी को हम इंगलिशन बोलेंगे बलसम मतलब कुल महंदी मोगरा मोगरा को हम इंगलिष्ट न बोलेंगे Arabian Jasmine Arabian Jasmine मतलब मोगरा Next है चुईमूई चुईमूई को हम इंगलिष्ट न बोलेंगे Touch me not मतलब चुईमूई धतूरा धतूरा को हम इंगलिष्ट न बोलेंगे Istromonium Istromonium मतलब धतूरा बसंती गुलाब को हम इंगलिशने बोलेंगे प्रिम रोच मतलब बसंती गुलाब सदा बाहर सदा बाहर को हम इंगलिशने बोलेंगे पैरी बिंकल मतलब सदा बाहर नाख फनी को हम इंगलिशने बोलेंगे प्रीकली पीर प्रीकली पीर मतलब नाखवनी पलाश का फूल पलाश के फूल कौम इंगलिष में पलाश ही बोलेंगे next वर्ड है कनेर कनेर कौम इंगलिष चे बोलेंगे ओलियेंडर मतलब कनेर नर्गिस नर्गिस कौम इंगलिष चे बोलेंगे नर्सिस कामिनी को हम इंग्लिश बोलेंगे मूर्या मतलब कामिनी next word है मोतिया मोतिया फूल को हम इंग्लिश में मोतिया ही बोलेंगे next word है नाककेसर नाककेसर को हम इंग्लिश बोलेंगे मेस्वा पेरी मतलब नाककेसर कमल को हम इंगलिष बोलेंगे लोटस मतलब कमल कुमूदनी को हम इंगलिष बोलेंगे लिल्ली मतलब कुमूदनी चमेली को हम इंगलिष बोलेंगे जैस्मीन मतलब चमेली नेक्स्ट है रातरानी का फूल रातरानी के फूल को हम इंगलिश्य बोलेंगे जैस्मिन नाइट ब्लूमिंग मतलब रातरानी के फूल गुल खेरा को हम इंगलिश्य बोलेंगे हॉली हॉक मतलब गुल खेरा Next है मादभी पुष्प मादभी पुष्प को हम इंगलिश्य बोलेंगे हिबी कस हिबी कस मतलब गुडल next है चंपा चंपा को हम इंगलिश्य बोलेंगे फ्रैगी पानी या फिर मेंगोलिया फ्रैगी पानी या फिर मंगोलिया गैस वीडियो पुसंद आई हो तो तेलों को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थेंक्यू सो मच्छ